Oh no! अरे तेरे गले की खांसी अभी तक ठीक ना हुई है? तो इस गले के लिए कुछ लेती क्यों ना है? हमारी सोच तो मैं भी यही रही थी, अपने गले के लिए सोने का हार लूं कि डायमंड का हार लूं। अरे मैं दवाई की बात कर रही हूँ, आप दवाई बोल रही थी।